अल्लाह से दुआ मांगा करो, या अल्लाह पैसे दे दे, नहीं ये ना कहा करो, ए अल्लाह माल दे तो तेरी राह में खर्च करने का दिल भी अता फरमा, माल दे तो उस्मानी माल अता फरमा। मैं कई बार सुनता रहता था, पढ़ा भी था कि हजरत उस्मान गनी के माल में अल्लाह ने कितनी बरकत दी। पता है क्या करते थे वो? हर बार खर्च कर देते थे अल्लाह की राह में, दिल खोल कर खर्च करते। अल्लाह ने बरकत कैसी डाली? आप दुनिया से चले गए, आपके बाग रह गए, आपके कुएं रह गए। हजरत उस्मान का बाग आज भी मदीने में मौजूद है, कुआं भी मौजूद है और प्रॉपर्टीज भी हैं। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि एक